from Andheri West Municipal English Secondary School. I'm going to teach you the paper pattern of history and political science, how to write them. So you can see history, it will contain how much marks? It is 28 marks. So question number 1A, choose the correct option from the given options and rewrite the statement. So question 1 jo hai, filling in the blanks hai, wo teen puche jayenge exam mein, aapko teenon ke teenon likhne hai. Aur wo kitne marks honge? 3 marks. Now question number 1B, that is identify and write the wrong pair in the following sets. Aapko ek मैच द कॉलम की तरह ही आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा, उसमें आपको क्या करना होगा, रॉन्ग पेयर फाइंड आउट करना होगा, कौन सा रॉन्ग पेयर है, और वो 3 दिए जाएंगे और वो 3 मार्क्स के होंगे. क्वेश्चन 2A, कंप्लीट द कॉन्सेप्ट मैप. द कॉन्सेप्ट मैप 3 दिए जाएंगे आपको, यू हैव टू राइट 2 दैट कंटेन्स 4 मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 2B, दैट इज राइट शॉर्ट नोट्स. 3 दिए जाएंगे, यू हैव टू राइट 2 एंड इट विल कंटेन 4 मार्क्स. एंड क्वेश्चन नंबर 3, एक्सप्लेन द स्टेटमेंट विथ रीजन, दैट इज गिव रीजन. अगेन इट विल बी गिवन 3 एंड यू हैव टू राइट 2. द मार्क्स विल बी 4 मार्क्स एंड ऑप्शंस, मार्क्स विद ऑप्शन विल बी 8. क्वेश्चन नंबर 4, रीड द एक्सट्रैक्ट एंड आंसर द क्वेश्चन, दैट इज राइट शॉर्ट नोट्स. You have to write 4. That means वो paragraph होगा, आपका passage होगा, आपको passage दिया जाएगा, उसमें से आपको answers ढूंढ के लिखना होगा. 4 question दिए जाएंगे, आपको चारों के चारों लिखने हैं. Same like English, English में आपको कैसे passage writing आता है, same like that. Question number 5, answer the following questions in detail. That is a brief answer. 4 दिए जाएंगे आपको, any 2 लिखना है. It contains 6 marks and marks with option will be 12. So history will be about aapke 28 marks ke honge. Let's begin with the political science. Political science aapka 12 marks ka hoga. Aur hame wo pura 12 ke 12 marks kaise score karne hai wo aage wale slides mein main bataungi aapko. Tab tak hum dekhte hain political science mein question number 6 jo hai, type of questions. Choose the correct option and complete the statement. That is again the objective question, that is filling in the blanks. 2 diye jayenge aapko, dono ke dono likhne hai. And it contains 2 marks. Marks with option will be 2. Question number 7, that is state whether the following statements are true or false by giving reason. That means aapko give reason, true or false diya jayega. Usme se agar jo false hoga, aapko uske reasons likhne honge. Aur true ke bhi reasons likhne padenge. वो 3 दिए जाएंगे, उसमें से आपको 2 लिखना है और इट कंटेन्स 4 मार्क्स. मार्क्स विद ऑप्शन विल बी 6. क्वेश्चन 8A, एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट. एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट आउट ऑफ 2 यू हैव टू राइट एनी 1. द मार्क्स विल बी 2 मार्क्स एंड मार्क्स विद ऑप्शन विल बी 4. क्वेश्चन 8B, डू एज डायरेक्टेड और इंस्ट्रक्टेड. Out of 2, you have to write any 1. It will be 2 marks question and marks with option will be 4. Question number 9, answer the following in brief. 2 diye jayenge, usme se 1 likhna hai. Aur uske marks jo hai, 2 marks. Aur marks with option will be 4. That means, aap dekh sakte ho political science 12 marks ke honge. Aur aapko pure ke pure 12 marks score karne hain. As compared to history, political science is easy. So you have to score full marks in political science. Pura aapka history and political science 40 marks ke honge. To aapko kis tarah se likhna hai, ab hum aage badhte hain. Okay? So you can see here, jab aapko history paper aapko aata hai, aapke saamne hota hai, with aapko answer likhna hai, so students, hamesha yaad rakho, you should always attempt all the questions. You should compulsory attempt. Aapko puri pure question paper ko attempt karna hai. Use pura solve karna hai.
और आपने देखा ही क्वेश्चन नंबर जो है 1 to 5 जो है वो हिस्ट्री है, और क्वेश्चन 6 to 9 जो है वो पॉलिटिकल साइंस है। तो हमेशा याद रखो, इस पेपर में हमेशा पेपर को पहले पढ़ लो, देन यू स्टार्ट सॉल्विंग दैट पेपर। लेट्स स्टार्ट विद दिस क्वेश्चन नंबर 1A। चूज द करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम द गिवन ऑप्शन एंड रीराइट द स्टेटमेंट। मैंने ये इसलिए लिखा हुआ है ताकि आपको समझ में आए कि हमें एग्जाम में अगर इस तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं, फिलिंग इन द ब्लैंक्स में ऑप्शंस भी दिए होते हैं, ऑप्शंस को आपको नहीं लिखना है लेकिन सेंटेंस पूरा कंप्लीट करना है। जब आपको क्वेश्चन 1A आता है तो आपको हमेशा याद रखना है 3 questions दिए जाएंगे, उस 3 questions में यू हैव टू कंपल्सरी सॉल्व 3 questions, पूरे के पूरे तीनों सॉल्व करने। फॉर ईच सब क्वेश्चन देर विल बी 4 alternatives विल बी गिवन, alternatives और options विल बी गिवन। आपने यहाँ पे एग्जाम्पल में देखा होगा, मैंने एक क्वेश्चन डाला है, इन 1975 द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर्म द कमिटी ऑन द स्टेटस ऑफ वुमेन अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ डैश। दैट मीन्स ऑलरेडी इट इज गिवन 4 options, उसके अंदर से एक आंसर आपको ढूंढना था, द आंसर वॉज डॉक्टर फुल रेणु गुहा। तो जब भी आप आंसर लिखते हो, जब भी वो फुल सेंटेंस आपने लिखा फिलिंग इन द ब्लैंक्स का, आंसर लिखने के बाद प्लीज अंडरलाइन दैट आंसर विद पेन और पेंसिल, दिस इज कंपल्सरी। तो आपको ये कंपल्सरी अंडरलाइन करना है। तो ये चीजें आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि फिलिंग इन द ब्लैंक्स में डायरेक्ट आंसर नहीं लिखना है। नाउ यू आर नॉट अ स्मॉल किड, नाउ यू आर इन अ बिग स्टैंडर्ड, हाईएस्ट स्टैंडर्ड। सो इन 9th standard एज वेल एज इन 10th standard आपको फुल सेंटेंस लिखना होगा ऑब्जेक्टिव में। ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 1A किस तरह से लिखना है। नेक्स्ट वन, नाउ यू कैन सी अ क्वेश्चन नंबर 1B, दैट इज आइडेंटिफाई द रॉन्ग पेयर एंड राइट इट। अब यहाँ पर ऑलरेडी एक क्वेश्चन दिया है 1, 2, 3, 4 करके, यहाँ पे 4 questions दिए हुए हैं। इसी तरह से 3 questions दिए जाएंगे आपको, और वो 3 में से आपको सिर्फ रॉन्ग पेयर ढूंढना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चंस जो है 3 groups में होंगे और उसके 4-4 pair होंगे, मतलब जैसे यहाँ 4 लिखा हुआ है वैसा। आउट ऑफ देम 3 pairs इन ईच ग्रुप आर करेक्ट एंड 1 pair इज रॉन्ग। इसमें से आप देख सकते हो कि तीनों जो 4 दिए हुए हैं, बाइसाइकिल लुधियाना, सेरीबायोटिक रिसर्च लेबोरेटरी नागपुर, ट्रैक्टर एक्सपोर्ट अफ्रीका, पोर्ट ऑफ ट्रेड मुंबई। अब इन 4 options में से जो रॉन्ग है वो है 2nd वाला। तो आपको आंसर में ऐसे ही लिखना है, सेम टू सेम कॉपी करना, विच वन इज द रॉन्ग पेयर। सेरीबायोटिक रिसर्च लेबोरेटरी नागपुर इज द रॉन्ग पेयर। आपको सिर्फ रॉन्ग पेयर बताना है, सो यू हैव टू कॉपी दैट रॉन्ग पेयर, एकदम सेम टू सेम कॉपी कर देना। तो क्वेश्चन नंबर 1B में ये चीज बहुत अच्छे से याद रखना है आपको कि आपको ये इस तरह से आंसर लिखना है रॉन्ग पेयर का। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कॉपी किया हुआ है, जैसा मैंने वो वर्ड लिखा है सेरीबायोटिक रिसर्च लेबोरेटरी नागपुर, उसे रॉन्ग क्यों कहा गया, क्योंकि वो नागपुर में नहीं है, दैट इज इन डिफरेंट प्लेस, दैट्स व्हाई इट इज अ रॉन्ग पेयर। ओके, नेक्स्ट वन, आई होप यू अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 1A एज वेल एज क्वेश्चन नंबर 1B। Next slide. Okay. Now question number 2A. Do as directed, or sometimes they can write complete the concept map. Anything. So if it is written do as directed, it can be asked in any type of question. A concept map भी पूछ सकते हैं, वो graphical description भी पूछ सकते हैं, कभी कभी वो timeline draw करके देते हैं, और कभी कभी flow chart रहता। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस तरह से फर्स्ट जो लिखा हुआ है और बीच बीच में जो राउंड दिया है वो खाली है, तो वो ब्लैंक में आपको वो आंसर्स भरना होगा। तो याद रखो, जब भी आपको फ्लो चार्ट या कोई ग्राफिकल बेस पे या कोई टाइमलाइन बेस पे अगर क्वेश्चन 2A पूछा जाता है तो आपको वो ड्रॉ करना कंपलसरी है। सो यू हैव टू ड्रॉ विथ पेंसिल, बट उसके अंदर जो लिख रहे हैं आंसर्स, द आंसर शुड बी इन पेन, आपको पेन से ही लिखना है आंसर। तो हमेशा याद रखो क्वेश्चन नंबर 2A जो है वो आपको क्या करना होगा, जिस तरह से क्वेश्चन दिया है, कभी कभी वो टाइमलाइन किसके बेसिस पे देते, ईयर बेस पे, कौन से ईयर में कौन सा हादसा हुआ था। फॉर एग्जांपल अगर हम ले लेते हैं वर्ल्ड वॉर 1 एंड 2, तो वो कौन से ईयर में हुआ था, तो आपको वो ईयर
टेबल में लिखना होगा, तो वो टेबल जिस तरह से दिया होगा यू हैव टू कॉपी दैट. तो आपको वो पेंसिल से ड्रॉ करके देन यू हैव टू राइट द आंसर विद पेन. सो याद रखो, जब भी कंप्लीट द कॉन्सेप्ट मैप आप कर रहे हो, प्लीज राइट द आंसर विद पेन एंड ड्रॉ द डायग्राम विद पेंसिल. ओके, दैट इज कंपल्सरी. ओके, द नेक्स्ट स्लाइड. सो दिस इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल. आप देख सकते हो कॉन्सेप्ट मैप में या डू एस डायरेक्टेड में इस तरह के क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं. तो आपको जैसे यहाँ पे ब्लैंक दिया हुआ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. तो जो ब्लैंक खाली है उसमें देखो आंसर किस तरह से भरना है. तो आपको इसी तरह से ड्रॉ करके ही लिखना है. नेक्स्ट वन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 2B, राइट शॉर्ट नोट्स. अब जो राइट शॉर्ट नोट्स है, एनी टू लिखना है, दैट विल बी 4 marks. हमेशा याद रखो, जब 4 marks के लिए पूछा है तो एक आंसर 2 marks के लिए दिया होगा. तो 2 marks के लिए यू शुड ऑलवेज राइट 4 points. एंड इफ यू आर राइटिंग 1 point इन अ बिग फॉर्म, अगर वो बड़े आंसर लिख रहे हो, एक पहला ही पॉइंट आपका बड़ा है 2-3 line का, तो आप उसे 2 point में लिख सकते हो. बट अगर आपके आंसर 1 line में लिखना है, 2 lines में लिखना है, तो प्लीज ट्राई टू क्रिएट दैट आंसर इन 4 points. तो हमेशा याद रखो, 2 marks के लिए आपको 4 points लिखना ही होगा. सो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक एग्जाम्पल दिया है. तो एलिमनी भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं शॉर्ट नोट्स में. पिन कोड है, इंटरनल ट्रेड ऑफ इंडिया भी पूछा गया. सो आई हैव ऑलरेडी रिटर्न द फर्स्ट आंसर एलिमनी एंड यू कैन सी दैट पॉइंट, दैट पॉइंट्स आर बिग. सो आई हैव रिटर्न ओनली 2 points. एंड स्टूडेंट्स, यू नो वेरी वेल हाउ टू मेक अ सिंपल पॉइंट. आपको किस तरह से उसको छोटा पॉइंट बनाना है, यू नो वेरी वेल. सो आप इसको 4 points में भी बना सकते हो. सो आपके ऊपर है. बट हमेशा याद रखो, इफ यू आर राइटिंग बिग पॉइंट यू कैन राइट 2 points. बट अगर आपको छोटे छोटे पॉइंट्स लिखने हैं तो आप उसे 4 points लिखिए, क्योंकि 2 marks के लिए यू शुड हैव 4 points. ओके, दिस वन इज क्वेश्चन नंबर 2B. द नेक्स्ट वन, एक्सप्लेन द स्टेटमेंट विथ रीजन. That means a give reason. You know, पहले से आपको पता ही होगा कि give reason कैसा लिखना होता है. और यहाँ पर आपको any two लिखना है. So ये जो question है, in this question, you are required to explain any two of 4 statements with appropriate reason. आपको जो भी question पूछे जाएंगे, आपको उसके base पे एकदम proper answer लिखना बहुत जरूरी है. So the reasons stated are most appropriate, okay? And answer is carrying 2 marks, you must write minimum 2 reasons. So sometimes you can write 2 reasons also, or you can write 4 reasons also. I'll show you how to write. See, you can see here the third one. Third answer I've already written. So in that it is already written 4 points. So आपको इस तरह के give reason पूछे जाएंगे, तो give reason में आपको क्या करना होगा? प्रॉपर रीजन भी देना है और आपको उसे 4 points में लिखना है, बिकॉज इट कंटेन्स 2 marks ईच. तो ईच के लिए आपको 4 points लिखना जरूरी है. तो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस हाउ टू राइट. और नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 4, रीड द पैसेज एंड आंसर द questions बेस्ड ऑन इट. अब पैसेज वाला आंसर जो आते हैं आपको एग्जाम में, डोंट लीव दैट आंसर. और पैसेज तो आपको पता ही है, सारे आंसर्स उसी में होते हैं और आप उसमें से ढूंढ के लिख सकते हो. तो ये जो है फुल स्कोरिंग मार्क्स है एंड यू कैन स्कोर फुल 4 marks. सो बेटर रीड दैट पैराग्राफ प्रॉपरली एंड देन यू रीड द क्वेश्चन ट्वाइस और 2 times, देन फाइंड आउट दैट आंसर एंड स्टार्ट राइटिंग दैट आंसर इन अ प्रॉपर मैनर. डोंट राइट आंसर इन 1 word, ट्राई टू राइट इन फुल सेंटेंस. ओके, so it contains 1 marks each, so you have to write that paragraph. Don't write paragraph, directly write the answers. आपको paragraph के बाद चार questions पूछे जाते हैं. आपको चारों questions अगर आपने नहीं लिखा तो भी चलेगा, but you can write answer 1. आप numbering बराबर डालो, आप जो भी answer लिख रहे हो. तो जब भी ये passage रहेगा, ये ज्यादा करके passage 12-15 lines का होता है और आपके textbook से ही दिया जाएगा. So 2 short questions of 1 mark, मतलब वो लोग 2 question देंगे, वो 1-1 marks के होंगे.
और एक क्वेश्चन जो होगा वो 2 मार्क्स का होगा, दैट विल बी पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन. यू नो इन इंग्लिश ऑल्सो वी हैव अ पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन. तो उसी तरह से यहाँ पर 3 क्वेश्चन दिए जाएंगे, उसमें 2 जो होगा 1-1 मार्क्स के होंगे और जो थर्ड क्वेश्चन होगा वो 2 मार्क्स के होंगे, जिसमें आपको अपना ओपिनियन लिखना है. तो हमेशा याद रखो, when you are attempting question number 4, please read that passage properly, very carefully, and then when you find out that answer, please underline that answer with pencil. Okay? Next one, question number 5. Answer the following questions in detail. See, abhi, this answer is almost bahut zyada hi bada aapko likhna. This is a brief answer. सब बच्चे ये अटेम्प्ट नहीं करते, नो प्रॉब्लम, बट जो अटेम्प्ट करते हैं यू शुड राइट इन अ प्रॉपर मैनर, बहुत अच्छे से लिखना. तो ये आंसर जब लिख रहे हो, यू आर रिक्वायर्ड टू आंसर एनी 2 of the 4 लॉन्ग आंसर क्वेश्चन. आपको 4 दिए जाएंगे, उसमें से आपको 2 लिखने हैं. इन दिस टाइप क्वेश्चन सच एज एक्सप्लेन और डिस्टिंग्विश बिटवीन और कंपेरिजन ऑफ द पास्ट विद द कॉन्टेम्पररी events or correlations, causes of historical events will be asked. Sometimes क्या होता है ये questions में कभी कभी इस तरह के questions भी पूछते हैं, describe the Chipko movement. आपको ये question brief में पूछा जा सकता है. तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये answer को जब भी आप लिखेंगे, क्योंकि एक answer 3 marks का है, और अगर ये answer 3 marks का है तो आपको 6 points लिखना जरूरी है. सो यू हैव टू राइट लाइक दिस. अब यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल दिया, विच चेंजेस हैव टेकन प्लेस इन द मीडियम ऑफ टेलीविजन. अब आपको तो पता है टेलीविजन क्या होता है, आप बता सकते हैं कि क्या क्या चेंजेस हुआ था. आपको तुरंत आंसर में ये लिखना है कि पहले के टाइम पे किस तरह की टीवी थी, टेलीविजन थी, ब्लैक एंड व्हाइट था, धीरे धीरे क्या हुआ, इट टोटली गेट चेंज हो गया, और क्या क्या चीजें उसमें दिखाते हैं टीवी में, किस तरह के सीरियल्स होते हैं, यू हैव अ कार्टून चैनल, यू कैन राइट डाउन ऑल दिस थिंग. ये पॉइंट्स लिखने से क्या होगा, आप आई थिंक ये तो एक वीक बच्चा या नॉर्मल मीड एवरेज स्टूडेंट भी लिख सकता है टेलीविजन का वर्ड देखते ही. सो यू कैन राइट दिस पॉइंट कि इसमें क्या क्या पॉइंट्स लिखना पड़ेगा. तो आप यहाँ पे आंसर देख सकते हैं किस तरह से लिखा हुआ, एंड यू नो दैट फर्स्ट पॉइंट इज ऑलरेडी 4 to 5 lines. सो आप इसको कट शॉर्ट करके कितने बना सकते हो, 1 point बना के, देन उसी के अंदर एक ही पॉइंट में आप 2 points बना सकते हो. तो आप सोच सकते हैं इसमें कितने सारे पॉइंट लिखने हैं, 6 points, और आप वो 6 points बना के उसमें मार्क्स को स्कोर कर सकते हैं. सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट यही है कि आप इसको पॉइंट्स में लिखें. हमेशा याद रखो, आप जब भी हिस्ट्री या ज्योग्राफी पेपर अटेम्प्ट करते हो, please write the answer in points. When you are writing in points, the presentation is good in paper. Presentation to acha hi hota, uske alawa aapka paper neat and clean dikhega, aur jo bhi paper check kar raha hai use pata chal jayega ki aapne apne points ko puri tarah us answer mein dal diya hua hai, aapne us sare key points likhe hain, jiske wajah se kya hoga, aapko acche marks milne ke chances hoga. So please students, ये मत सोचो कि आप क्वेश्चन 5 कभी अटेम्प्ट नहीं कर सकते, इट्स रियली डिफिकल्ट. डोंट थिंक लाइक दैट. ट्राई टू रीड दैट क्वेश्चन 2 times or 3 times एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड कि टीचर ने आपको उस वक्त क्या पढ़ाया था, एंड आप सोच कर उसमें पॉइंट लिखना स्टार्ट कर दो. इससे क्या होगा, आपको मार्क्स जरूर मिलेंगे. और हमेशा याद रखो, डोंट कीप योर पेपर ब्लैंक. कभी भी आपको पेपर ब्लैंक नहीं रखना है. प्लीज राइट समथिंग, नॉट समथिंग समथिंग, मतलब कुछ भी मत लिखो, एटलीस्ट रिलेटेड टू दैट टॉपिक, प्लीज फिल दैट. आपको वो भरना ही है, आपको लिखना ही है. व्हेन यू विल राइट, देन ओनली द टीचर कैन गिव द मार्क. इफ इट इज ब्लैंक तो टीचर कहाँ से मार्क्स देगा. सो ट्राई टू अटेम्प्ट दैट क्वेश्चन नंबर 5. सो आपको वो बहुत अच्छे से मार्क्स स्कोर करने के लिए होगा. सो नेक्स्ट वन आप देख सकते हैं, कभी कभी क्या होता है कि अगर आपके ब्रीफ आंसर्स हैं और आपको उसमें कुछ नहीं सूझ रहा है या कुछ आंसर्स नहीं आ रहे, आप की पॉइंट्स लिख सकते हो ताकि आप उसके अंदर ज्यादा बड़ा सेंटेंस नहीं बना पा रहे. सो यू विल राइट की पॉइंट ऑल्सो, देन ऑल्सो यू विल गेट द मार्क.
Hello, is it audible? Hello? Hello? Yes, ma'am, audible. Okay. Thank you, ma'am. Okay, the next one is, now the history is already completed here, question number 5. I hope students aapko samajh mein aaya hoga ki main kehna kya chahti hu aur aap samajh rahe honge. Agar aapko koi doubts hoga to aap zarur puchiye. Abhi hum chal rahe hain political science ki taraf. Option number 6, choose the correct option and complete the statement. Same thing again, the filling in the blanks came here. आपको ये चीज हमेशा याद रखो, हर चैप्टर के पीछे एटलीस्ट एक्सरसाइज में 2 to 4 फिलअप्स आ दे. आप सारे बच्चे एटलीस्ट उतने फिलअप्स जरूर पढ़ सकते हो. तो आपको क्या करना होगा, रीड ऑल द ऑब्जेक्टिव्स, डोंट लीव एनी ऑब्जेक्टिव्स, कोई भी फिलिंग द ब्लैंक्स को मत छोड़िए, आपको वो अटेम्प्ट करना ही है. ओके, और उसमें मार्क्स गंवाने नहीं है हमें क्या करना है, उसमें स्कोर करके दिखाना है. अभी देखो, जब ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन नंबर 6, हमेशा याद रखो, 2 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रिलेटेड टू पॉलिटिकल साइंस विल बी आस्क्ड. दैट मीन 2 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और वो 2 मार्क्स के लिए होंगे, एंड वी हैव टू स्कोर दैट 2 मार्क्स. ओके, बिलो ईच स्टेटमेंट 4 अल्टरनेटिव्स विल बी गिवन. हर फिलअप के नीचे आपको 4 ऑप्शंस दिए जाएंगे. हमेशा याद रखो, व्हेन यू आर राइटिंग फिलिंग इन द ब्लैंक्स, डोंट राइट ऑप्शंस. वो ऑप्शन आपको नहीं लिखना है. और आपको क्या करना है, फुल सेंटेंस लिख के जहां पे ब्लैंक जगह है वहां पे आपका आंसर लिखना है, एंड देन यू हैव टू अंडरलाइन दैट आंसर विद पेन और पेंसिल. ओके, प्लीज ट्राई टू राइट फुल सेंटेंस. नेक्स्ट वन, यू आर एक्सपेक्टेड टू सेलेक्ट द राइट ऑप्शन एंड रीराइट द एंटायर स्टेटमेंट. आपको ये हमेशा करना है फॉर 9th ऑल्सो एंड फॉर 10th स्टैंडर्ड ऑल्सो. आपको हमेशा फुल सेंटेंस लिखना है. And underline them. The United Nations organization was founded on October 24, 1945. So, ye organization kab set up hua tha, kab established hua tha? That was on 24th October 1945. And aap option dekh sakte hain. Okay, next one. Question number 7. Explain whether the following statements are true or false by giving reasons. So, hamesha yaad rakho ki क्वेश्चन नंबर 7 जब भी आपको पूछेंगे, यू आर रिक्वायर्ड टू आंसर एनी 2 ऑफ द 3 क्वेश्चंस आस्क्ड. यहाँ पर 3 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, यू हैव टू आंसर 2 ऑफ देम. 2 करना ही है, क्योंकि एक ट्रू ऑफ फॉल्स आपको कितने मार्क्स का, 2 मार्क्स का. पहला आप रीजन जो लिखते हो वो ट्रू है या फॉल्स है उसका 1 मार्क है, और अगर आप रीजन लिखते हैं उसका 1 मार्क है. तो हमेशा याद रखो, आपको वो दोनों लिखना है, रीजन भी और वो ट्रू है या फॉल्स है वो भी लिखना है. तो यहाँ पर एक्सप्लेन वेदर द स्टेटमेंट ट्रू और फॉल्स में हमेशा रीजन लिखना जरूरी है. फर्स्ट स्टेट वेदर द स्टेटमेंट इज ट्रू और फॉल्स. मतलब जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, फर्स्ट वन, द स्टेटस ऑफ ऑल द मेंबर नेशंस ऑफ द यूनाइटेड नेशंस इज नॉट इक्वल. अगर आपने सिर्फ आंसर में फॉल्स लिखा है तो भी आपको 1 मार्क मिलेगा, और साथ में वहां देखो 1 और 2 लिखा हुआ है, दैट मीन्स वो रीजन लिखा हुआ है, 2 रीजन लिखा है. कभी कभी क्या होता है, एक गलती हो जाती है तो दूसरा राइट रहता तो वो मिल जाता है. आपको एक रीजन लिखना है तो एक रीजन भी लिख सकते हो, अगर आपने 2 लिखा वो भी बहुत सही है. तो आपको क्या करना होगा, अगर सिर्फ फॉल्स लिखा होगा तो भी आपको 1 मार्क्स मिलेंगे, और रीजन के साथ लिखा आपने वो एज मेंशन इन द प्रिंसिपल्स ऑफ यूएन ऑल मेंबर नेशंस विल हैव द सेम स्टेटस, इतना भी लिखा दो नोट करके, तो आपको 2 मार्क्स मिलेंगे. तो याद रखो हमेशा कि आपका ट्रू हो या फॉल्स हो आपको रीजन लिखना है. हाँ, मैंने एक्चुअल में दोनों एग्जाम्पल फॉल्स वाले दे दिए, लेकिन आपको अगर ट्रू भी रहेगा तो भी आपको क्या करना होगा, रीजन लिखना ही है. ओके, सो यहाँ पे देख सकते हैं, आई होप यू अंडरस्टैंड जो मैं कहना चाहती हूँ इसमें, क्वेश्चन नंबर 7 में. नेक्स्ट वाले पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 8A, एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट इन दिस, एनी वन आपको अटेम्प्ट करना.
So you are required to explain any one concept of out of two. You will be given two of them and you have to write only one. The meaning of the concept should be clearly brought out in your answer. That means आपको जो भी पूछा जाएगा, जैसे V2 दिया है, तो मैंने उसके related answer लिखा है कि V2 होता क्या है. So the answer should be properly चार points में आ रहे हैं और तब जाके उसे two marks मिलेंगे. तो हमेशा याद रखो, concept में आपको जो भी question पूछा है, उसको explain करना बहुत, उसका definition, अगर आप meaning या definition आपको लिखना जरूरी है, ताकि आपको उसके marks मिल पाएंगे. Word limit to 25 to 30 words. अगर आपने explain the concept में 25 to 30 words तक लिखा, so you'll be getting two marks. So I hope you understand. यहाँ पे veto के बारे में दिया हुआ है. So what is veto? It is already written. Security Council में veto power होता है. उसमें 5 permanent members हैं और 10 non-permanent members हैं. अगर आपने कल का lecture मेरा देखा होगा, तो उसमें मैंने already explain किया है कि हमारे पास कितने परमानेंट मेंबर्स है और कितने नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं. नेक्स्ट वन, यहाँ पे फॉर एनी डिसीजन टू बी टेकन देयर इन टोटल 5 परमानेंट मेंबर्स एंड 4 नॉन परमानेंट मेंबर्स इज नेसेसरी. कोई भी डिसीजन लेते वक्त के सबकी जरूरत पड़ती है 10 के 15 मेंबर्स की. ओके, तो इस तरह का होगा क्वेश्चन 8, एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट. आगे चलते हैं. Do as directed. That is again the concept map, जो आपको already question number 3 में दिया हुआ था in history. Same उसी तरह से question number 8 B में दिया है, do as directed, जो आपको दिया होगा. इसमें क्या होगा, this will be an activity based question. ये ज्यादा करके activity based question है, where in the activity is related to do as directed or completing graphical description or preparing a concept map or preparing a flow chart. Same thing. इसमें भी किसी भी तरह के questions आ सकते हैं. Maybe a concept map based या graph based या flow chart based या timeline के base पे रह सकता है ये question. तो आपको क्या करना होगा, you have to draw the diagram. आप देख सकते हो India imports oil from, वहाँ पे सारे boxes दिए हुए हैं. You have to draw the same thing. ऐसे ही आपको boxes बनाने हैं और बाद में उसके अंदर इसी तरह से ईरान, कुवैत, सऊदी अरेबिया, इस तरह से आंसर को पेन से लिखना है. वही चीज आपको क्वेश्चन 3 में भी फॉलो करना था, वही चीज आपको अभी पॉलिटिकल साइंस में भी फॉलो करना है. तो यहाँ पर आपको ड्रॉइंग करना ही है. डोंट मिस एनीथिंग, ऑलवेज राइट इन पेन. बॉक्सेस के अंदर सारे पेन से ही लिखो और डायग्राम्स जो है वो आप पेंसिल से बना दो. ठीक है, सो द नेक्स्ट वन, आंसर इन ब्रीफ एनी वन. आंसर इन ब्रीफ इन एनी वन पॉलिटिकल साइंस में ऑलमोस्ट ओनली 3 चैप्टर्स आर देयर इन 9th स्टैंडर्ड फॉर सेकेंड सेमेस्टर एग्जाम. सो हर चैप्टर में अराउंड 2-2 ब्रीफ आंसर्स होंगे, तो आई थिंक वो बच्चे आराम से आप याद कर सकते हो. तो यहाँ पे ऑलरेडी दिया है ब्रीफ आंसर्स जो है आपको एक ही लिखना है, वो भी 2 मार्क्स का. दैट मीन्स इट कंटेन्स 4 मार्क्स, आपको 4 मार्क्स का होगा वो. सो यू आर एक्सपेक्टेड टू आंसर एनी वन ऑफ द 2 क्वेश्चन इन दिस क्वेश्चन. मे बी डिस्टिंग्विश बिटवीन भी पूछा जा सकता है. स्टेट योर ओपिनियन, आपका पर्सनल ओपिनियन भी पूछ सकते हैं वो लोग कि आप क्या करेंगे उस जगह पे होंगे तो. द वर्ड लिमिट, आपको यह आंसर अराउंड 25 टू 30 वर्ड्स में लिखना है. तो इस तरह के क्वेश्चन, जैसे यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा है, राइट द रीजन फॉर द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द यूनाइटेड नेशन. वो कह रहा है कि क्यों यूनाइटेड नेशंस का स्थापना हुआ, क्यों बना वो. यू नो वेरी वेल, बिकॉज क्योंकि ऑलरेडी द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो गया. फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ, जिसके वजह से बहुत ज्यादा लाइफ और प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा डिस्ट्रॉयड हो गया, जिसके वजह से कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशंस को आना पड़ा. इसलिए लीग ऑफ नेशन, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद लीग ऑफ नेशंस आया था और लीग ऑफ नेशन प्रोग्रेस नहीं कर पाया. उस वो होने के बावजूद भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो गया,
Because of that, Second World War ke baad, the new organization was set up, that was United Nations organization, and still it is there. Aur unka kaam hi hai, jitne bhi global problems hai, issues hai, it has to be solved out. Chahe wo environment based ho, ya armaments ke based ho, बहुत सारी चीजों को लेके वो लोग इस प्रॉब्लम्स को डिस्कस करते हैं यूनाइटेड नेशंस में. अदर कंट्रीज, एवरी कंट्रीज के मेंबर्स आकर वहां पे डिस्कस करते हैं. सो यू कैन राइट दैट पॉइंट इन योर ओन वर्ड्स. सो मतलब वो आंसर आप लिख सकते हो अपने वर्ड्स में, ताकि आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी कि क्या लिखना चाहिए. आप खुद उस क्वेश्चन को 2 से 3 बार कंटिन्यू रीड करो. अब वो पूछ रहा है राइट द रीजन, आपको रीजन बताना है किस चीज का. एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द यूनाइटेड नेशंस, मतलब वो क्यों बना, क्यों एस्टैब्लिश हुआ, क्यों स्थापना हुई उसकी, स्थापना मतलब क्यों शुरू हुआ यूनाइटेड नेशन. तो आप खुद ही सोच सकते हो कि क्या वजह हो सकती है कि यूनाइटेड नेशंस को बनना पड़ा. और इसकी वजह तो आप बहुत अच्छे से जान रहे हो, और आपके टीचर्स ने भी आपको एक्सप्लेन किया होगा कि क्यों जरूरत पड़ गई थी यूनाइटेड नेशंस को बनाने. और आज भी वो यूनाइटेड नेशंस है, और ये ऑर्गेनाइजेशन हर कंट्री को हेल्प आउट कर रहा है. फॉर एग्जांपल, जैसे आज कोरोना के वजह से बहुत सारे लोग सफर्ड कर रहे हैं, सो ऑल कंट्रीज आर हेल्पिंग ईच अदर. व्हाई? बिकॉज वी हैव अ को रिलेशन, अ प्रॉपर फ्रेंडली रिलेशन आर देयर, एंड वी आर कोऑपरेटिंग विद ईच अदर, एंड दैट्स व्हाई वी आर हैविंग अ गुड बॉन्डिंग. सो आपको ये आंसर्स में यही लिखना है. तो लॉजिकली यू कैन राइट दैट आंसर, यू शुड नॉट लीव दैट आंसर. आप कभी कभी सोचते हो कि यार ब्रीफ आंसर, आई शुड नॉट अटेम्प्ट दिस आंसर. यू शुड नॉट थिंक लाइक दैट. यू शुड ऑलवेज रीड दैट क्वेश्चन, ताकि वो समझ में आए और आप उस चीज को डेप्थ में लिख सको. आपने कुछ तो समझा होगा जब व्हेन द टीचर्स आर एक्सप्लेनिंग यू, एंड एट दैट टाइम यू शुड रीड दैट क्वेश्चन एंड यू शुड रिमाइंड दैट आंसर एंड ट्राई टू राइट द की पॉइंट. I know there are some students who are not able to write in a paragraph. No problem. At least write the words. Whatever the words you have, that means a key points. Wo key points ko aap likh sakte ho. Aur isse kya hoga? Aap aram se marks le sakte ho. Agar samjho aapne 1 point ya 2 points pe likha, to aap kuch sochiye ki aapko uske aadha marks milte hai. Aur aapko pata hai aadha marks is convert into 1 mark. And you can score a good mark. So you should not think that ki you are not able to attend this answer. Ab jaise yahan pe next question diya hua hai, explain the background of cooperative relations between India and America. And you know very well, aaj hamare sabse acha relation India aur America ka kyun hai, ye aapko batana. Kyunki India is always supporting for ट्रेडिंग. हमारा व्यापार सबसे ज्यादा इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट किसके वजह से हो रहा है, और कहाँ हम दे रहे हैं, कहाँ से हम ले रहे हैं. तो अमेरिका इज अ पार्ट ऑफ अ कंट्री, जो कंट्री से हम बहुत सारा व्यापार कर रहे हैं, जिससे हमारे इकोनॉमिकल ज्यादा स्टेटस बढ़ रहा है, और अमेरिका को भी फायदा हो रहा है. तो इससे क्या होता है, द बॉन्डिंग ऑफ द रिलेशन. अब इतना छोटा पॉइंट तो लिख ही सकते कि दो कंट्री के बीच में रिलेशन क्यों अच्छे बैकग्राउंड है, क्यों वो एक दूसरे के साथ अच्छे रिलेशन में. जाहिर सी बात, एक सिंपल वर्ड है, दैट इज व्यापार कर रहे हैं, दे आर ट्रेडिंग ट्रेडिंग कर रहे हैं. सो आप इस आंसर में इस तरह के पॉइंट्स आप लिखोगे तो यू कैन गेट एटलीस्ट 1 mark. तो 2 में से 1 mark इज गुड ओनली ना, 0 तो नहीं मिला है. सो यू कैन राइट समथिंग इन दिस पॉइंट. ओके, थैंक यू. हेलो मैम, हेलो माधुरी मैम. यस मैम, थैंक यू मैम. मैम कैन आई इंटरैक्ट विद चिल्ड्रन इफ दे हैव एनी डाउट? श्योर. ओके स्टूडेंट्स, सो इफ एनीवन हैज एनी डाउट्स, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड यू कैन आस्क योर क्वेरीज. Yes, students, you can ask me if you have any doubts. Yes, Afreen Ansari.
Afreen, are you there? Afreen? I think she is not audible. Hello. Arif Khan, you can say. Yeah, yes, Arif. Yes, ma'am. Yeah. मैम ये जो हिस्ट्री एंड सिविक्स पॉलिटिकल सिविक्स है ना उन सब में कौन कौन से चैप्टर आएंगे पेपर में आरिफ आई थिंक इन सेकंड सेमेस्टर यस मैम चैप्टर नंबर 4 5 एंड 6 विल बी देयर इन 9th आप लोग को आ सकता है यस 4 5 एंड 6 तो आपके टीचर आपको जरूर बताएंगे उसके बारे में यस yes. कोई और कुछ पूछना नहीं मैम मेरे ट्यूशन वाले सर पूछ रहे थे ना कौन कौन से चैप्टर आएंगे इसलिए से मैं उस हिसाब से प्रिपेयर कर रहा हूँ ओके आरिफ नेक्स्ट वन रुखसार नो एनीथिंग नो डाउट रुखसार मनिहार रुखसार आर यू देयर किसी और को कुछ पूछना है प्लीज यू कैन आस्क मी एनी डाउट इफ यू हैव इन हिस्ट्री और इन पॉलिटिकल साइंस आई थिंक आप सबको लगता है क्लियर हो गया मैम आई थिंक बच्चे रेज कर रहे हैं हैंड हाँ यस रुखसार हेलो मैम यस यस हाँ बेटा बोलो मैम हिस्ट्री में कौन कौन से लेसन आएंगे रुखसार आई थिंक वो आपके टीचर ही आपको बताएंगे अच्छे से ओके मैम आप टीचर कोई और क्वेश्चन यस अविनाश टीचर दिस पेपर पैटर्न यू हैव मेक इट बाय योर ओन और सिमिलर पेपर पैटर्न विल कम इन आवर एग्जाम्स नो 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 दिस इज नॉट मेड बाय मी एक्चुअल में इसी पैटर्न से आपको बेटा 9th में भी आएगा और यही पैटर्न से आपको 10th में भी आएगा तो आप ये सोच लीजिए कि ये जो आप पढ़ रहे हो ना आप सोच लीजिए आप 10th की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसकी तैयारी आप अभी से करिए तो ये जो पैटर्न है आपको बोर्ड में भी इसी तरह से आने वाला है ओके ओके मिस थैंक यू वेलकम टीचर यस या मलेश यू वांट टू आस्क एनीथिंग सुमित यादव ओके वन बाय वन मलेश 9th पे हाँ बेटा पूछो मिस एग्जाम्स कभी होने वाले बेटा ये तो आपके टीचर ही बताएंगे आप जल्दी आपके स्कूल में बताएं या